Hi guys, I would like to welcome everyone. So I should wait. Sanjeev K. Jha is our special guest today and I'm trying to connect him. Oh, hi guys, good evening all. Hello everyone. Sanjeev ji is our guest today and I'm trying to connect him. Hi guys, hope everything okay. So I'm trying to connect him. I would like to welcome everyone and thank you very much for joining me. So I think Sanjeev got the request. I should check that. Hey Sanjeev, hi. So you got the notification? Just send me the request. You got the notification? Am I audible to you? My audio and video is clear? Wow, I got connected. I'm so thrilled to get connected today. Hi. How are you? Good. How are you? Fine, thank you. Oh, I thought, since weather was not good from last two, it's unstoppable raining in Mumbai. So I thought network will be masla, but somehow we got connected. Yeah, so, nice to see you here. Oh, thank you so much. So what's the officer doing there? Where are you this time? Here only in the city, Mumbai, where I can be. Oh, that's so great. I thought you were in Delhi because not that day you were so busy. So I thought you would be in Delhi. So I will know that what's happening, you know, in Delhi. So thank you for joining me. And I would like to welcome Sanjeev Ji. Thank you. Author. And an author and Bollywood screenwriter who has taken time off to join this live. So, thank you, Sanjeev ji. So we should start now. Yes, please. Okay, so what should I say? Get started. I must say that the man who needs no introduction, a person who walks with a strong determination to deliver only the best to the Sine Nagri. I'm so happy. I'm so glad to connect you today. And a person who comes from a small village named Champaran in Bihar, now a name in Mumbai. So, you know, having an identity in the industry, it's not an easy deal, Sanjeev. And it's not about your I card. It's not about your debit card. Your credit card, it's something. It's the path you have traveled. It's the struggle you faced. It's the, you know, road you measured. So, and it's, you know, it's mattered most. It's not an easy deal. And what you felt, what you have experienced, how's your thought process worked during your struggling period, it's all going to be a matter of discussion today. So, Sanjeev, you know, when I met you, I read you, and, you know, I watched your movie. And a very, you know, interesting thing, you know, last day I had a word with one of my friends. Once, you know, what's it told? Oh, Jabariya Jori, that's a great movie. Every dialogue is fantastic you have put in. Everything is, you know, very, very fabulous. Yeah, that's so great. You know, it's a great feedback. When a writer get this kind of feedback, it's great. I'm so glad for you. Thank you. I'm not a definite subscriber, but I must say, this whole day that explains you very truly, that defines you very truly, that is the diligence, the determination, the dedication, and finally the drive to break the design. So, Sanjeev Jha noted his presence in, you know, Sine Nagri by contributing a lot more with his writing skills, guys. And he had convinced his industry with his creative talent, many films in his account, including hit digital films, feature films, TV series,
disease is apart from others. The jail to keep out of family stories, such things female, comedy and action katarka. Sets his creation all unique and important. He is motivating all those people who are into creative and arts field, creative field, and want to achieve a desired goal in the cinema. So before we get started, I would like to tell something because I'm more interested to start this conversation in Hindi. What do you think, Sanjeev ji? Why not? Hindi is better for me. Because what I am thinking, because we are contributing to this industry in Hindi, you know, what we have, what we achieved, what, you know, getting, that is all because of Hindi. So you must speak in Hindi. No? So It's okay. It's fine. Yeah. So मैं अब शुरू करती हूँ अपनी मातृजुबान में, अपनी भाषा में, ताकि बाकी लोगों के दिल तक पहुंचे. और भाषा में आपका स्वागत करती हूँ. और मेरा पहला प्रश्न है आपसे, जैसा कि मैंने आपके बारे में पढ़ा, विकिपीडिया पे पढ़ा, कई जगहों पे पढ़ा, समाचार पत्रों में पढ़ा, पत्रिकाओं में पढ़ा, तो जो एक पहला सवाल आया आप, और मैं अपने दर्शकों को ये भी बताना चाहूंगी कि इन्होंने जामिया के लिए गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं हिंदी साहित्य में. दैट इज सो ग्रेट एंड दैट इज सो फैबुलस. मैं माफी चाहती हूँ, अंग्रेजी आया है, हिंदी बोलूंगी. तो आप पत्रकार बनना चाहते थे और इसलिए जामिया में दाखिला भी लिया, मगर शहरी दुनिया में वो कौन सा कोलाहल था जो आपकी रचनात्मकता को एक नए रास्ते पर चुनाव करने को मजबूर किया, या ये कहले ऐसा क्या परिवर्तन देखने को मिला कि आपका रुझान पत्रकारिता से सीधा फिल्मों की तरफ हो गया? ओके, सो रुझान तो फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर. Thank you for I'm thankful to all the people who are listening to us. And now the answer of your question is, I was not into taking any kind of decision where I will go. I came to Delhi just to get into this, you know, higher education. बीए कर लेंगे, ग्रेजुएशन कर लेंगे, उसके बाद हो सकता है कहीं कुछ पत्रकारिता वगैरह कर लेंगे, कहीं किसी चैनल और अखबार में नौकरी हो जाएगी एंड ऑल दैट. बड़े कम मार्क्स लेकर आया था तो कहीं हो नहीं रहा था, कहीं कुछ इतना कम मार्क्स था कि डीयू के किसी कट ऑफ में नाम नहीं आया. फिर कैसे तो भटकते भटकते किसी दिन जामिया का रास्ता दिख गया मुझे. अच्छा, वो बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है कि मैं आनंद विहार से लाजपत नगर आता था रोज उन दिनों, तो वहां से 543 नंबर की एक बस चलती थी जो जहां पे जो मैं आश्रम पे उतरता था, जिसे महारानी बाग बस स्टॉप. अच्छा. और एक दिन धोखे से गलती से मैंने 543 की जगह पे 534 मार्केट के नंबर की बस ले ली मैंने. अच्छा. और वो कि वो टर्न ले लेती है महारानी बाग से वो जुलैना की तरफ, ओखला की तरफ. तो जब तक मुझे समझ में आता कि ये रास्ता भटक गई है बस, और मैं उतर गया वही जुलैना पे जहाँ पे वो जामिया मिलिया का बोर्ड लगा रहता है, फिर वहां से पूछते पूछते मैं वहां पहुंचा और पता चला कि यहाँ प्रोस्पेक्टस बिक रहे हैं, एडमिशन की तैयारी के लिए लोग लाइन में खड़े हैं, नॉल दैट. तो वहां से मैंने फिर वो प्रोस्पेक्टस खरीदा, फिर मैंने उसका एंट्रेंस दिया, फिर लकीली वहां एडमिशन हो गया. एंड आई एम रियली थैंकफुल टू दिस यूनिवर्सिटी जिसको डिफेम करने के लिए बहुत सारा कुछ हुआ था, यू नो. सो देखिए, कोई भी विश्वविद्यालय जो है ना, वो बहुत ही पाक साफ जगह होती है. कोई भी विश्वविद्यालय हो, वहां बहुत तरह के दिमाग के, बहुत तरह की विचारधारा के, बहुत तरह के सोचने वाले समझने वाले लोग हो सकते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है. बट विश्वविद्यालय का जो मोटिव होता है वो किसी खास धर्म, मजहब या किसी खास किस्म के इंसान के लिए नहीं होता है वो. सो आई मीन वी आर अवेयर दैट लाइक इन एनी यूनिवर्सिटी यू गो, वो अपने बेसिक पर्पस को पूरा करे, आपको एजुकेशन दे, अच्छा एजुकेशन दे, दैट इज एनफ. तो वो मुझे वहां से मिला. हिंदी ऑनर्स था मेरा, तो वो लिटरेचर का माहौल हुआ, और वहां से फिर
हम लोग संपर्क में आए वो मास कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट जो है वहाँ का, जामिया का, और वो एक बहुत ही रेपुटेटेड माना जाता है. आप देखें जितने सारे जर्नलिस्ट जो हैं, देयर आर मेनी फिल्म मेकर्स एंड राइटर्स, स्क्रीन राइटर्स एंड डायरेक्टर्स, दे आर फ्रॉम एनसीईआरटी. सो हिंदी डिपार्टमेंट के स्टूडेंट होते हुए भी हम लोग एनसीईआरटी एक्सेस कर सकते थे, वहाँ बैठ सकते थे, उनके स्टूडेंट्स के साथ कैंटीन में बात कर सकते थे. तो वो एक माहौल जो है वो कहीं ना कहीं आपको बदलता है. Why I'm especially putting this point here, because मैं deliberately बोल रहा हूँ कि वो माहौल देखिए कैसा था, कि आप छोटी छोटी सोच लेके आए थे कि बस एक नौकरी हो जाएगी और जिंदगी चल जाएगी. और जब आप when you started interacting with these students, आपको एक बड़ा एक broad perspective मिला आपको आपकी life में. So that's how I started interacting with all these cinema students and मीडिया स्टूडेंट्स. और फिर मेरा इंटरेस्ट जगा राइटिंग में, क्योंकि वो थोड़ा घर का भी बैकग्राउंड था वैसा. जो नाना जी हैं वो पोएट थे, ही वाज अ नॉवेलिस्ट, तो वो सब किस्से कहानियां उनके लिखे हुए वो मेरे जहन में था, और खुद कुछ लिखता था. लिटरेरी थोड़ा एक बैकग्राउंड था तो खुद लिखता पढ़ता रहता था. फिर लेटर ऑन जब मैं सिनेमा में इंटरेस्टेड हुआ तो मुझे लगा कि सिनेमा में मेरे लिए जो जो सबसे मेरे रुचि की चीज है, जो मेरे इंटरेस्ट की चीज है, वो लिखना है, बिकॉज़ आई लव राइटिंग. आप मुझसे धान की कटनी करा ले, लेकिन उसको छोड़ने के बाद में राइटिंग पे, आई विल गो बैक टू द राइटिंग. आप अगर आप मुझसे, जैसे कुम्हार एक घड़ा बनाता है, आप मुझसे घड़ा बनवा लें, इफ आई कैन मेक, ऑल्दो बिकॉज वो भी एक आर्ट है, अगर वो मैं बना के वापस जाऊंगा, आई विल गो बैक टू द राइटिंग. सो सिनेमा में आने की जो वजह बनी, कोई डिसीजन डेलिबरेट डिसीजन नहीं था, इट वाज लाइक वेरी माहौल की चीज. कुछ दोस्त संपर्क में आए, कुछ टीचर संपर्क में आए, कुछ एफटीआई के बारे में पता चला, कुछ लगा कि हाँ स्क्रीन राइटिंग कोई चीज होती है, सिनेमा में राइटिंग एक बहुत बड़ी चीज होती है, और उसमें मेरी दिलचस्पी थी, कहानी कहने में दिलचस्पी थी. लगा कि यार कि हर फिल्म में कोई एक कहानी होती है, उससे एक बात आप कन्वे करते हैं, यू कम्युनिकेट समथिंग विद पीपल. इट कैन बी पोएट्री, इट कैन बी प्ले, इट कैन बी शॉर्ट स्टोरी, नॉवेल, व्हाटएवर, जिस फॉर्म में आप, पेंटिंग भी हो सकता है. बट चूंकि वो बैकग्राउंड सिनेमा का था, सिनेमा का पावर थोड़ा बहुत समझ में आ रहा था कि ये बहुत ही स्ट्रांग मीडियम है. इसमें बहुत सारे और भी आर्ट्स जो हैं वो इन्वॉल्व हैं, है ना, लाइट्स हैं, कैमरा है, साउंड, तो उसका जो इम्पैक्ट है ना, जो हम लोगों के बचपन से ही रहा हम लोगों के ऊपर, वो सब इम्पैक्ट, तो ये सब मिला जुला जो वो था, कारण था, जिसने आपको पुश किया कि आप सिनेमा की तरफ जाएं. सो दैट वाज द रीजन. हाँ, तो जो एक गांव से निकल के शहर में आने के बाद वैसे परिवेश में आपको पता चला कि धीरे धीरे चीजें कितनी व्यापक होते हैं, पटल पे है, तो आपका जो वो रुझान हुआ वो पत्रकारिता से आपको सीनी नदी में लाया. और जो ये कला, जो ये क्रिएटिविटी का जो एक हीरा होता है, वो लेखन का जो एक हीरा होता है, वो कभी ना कभी एक तरीके से कैटालिसिस का काम किया आपको इस क्षेत्र में आने के लिए. बिल्कुल, ये बहुत अच्छी बात है. और मेरा दूसरा सवाल है आपसे, आप लेखन करने के संदर्भ के बारे में कुछ बताएं, कैसा रहा सफर, और क्या कभी ऐसा लगा कि अब बस, अब कुछ बहुत मुश्किल है शायद और लौट जाना चाहिए, कभी कुछ ऐसा, ऐसी चीजें आई दिमाग में? लौटने का ख्याल तो शायद मुझे वो स्ट्रगल जो बढ़ता है, वो बढ़ता है आप जो अपने शहर से, देखिए दिल्ली में छोटी छोटी जरूरतों से या छोटे खर्चे से आप सरवाइव कर जाते हैं. दिल्ली को मैं विद्यार्थियों का शहर कहता हूँ ना, स्टूडेंट, मतलब सिटी ऑफ स्टूडेंट्स. मुंबई का थोड़ा मसला अलग है, मुंबई में खर्चे ज्यादा हैं, यू नीड मनी टू सरवाइव हियर. इट्स लाइक ऑक्सीजन, जैसे आपको यहाँ हवा चाहिए वैसे पैसा चाहिए. क्योंकि करेक्ट लाइक दैट इज वन प्रॉब्लम विद दिस सिटी, और मे बी दैट इज वन क्वालिटी ऑफ दिस सिटी, कि जब आप पैसे की जरूरत में पड़ते हैं तो आप मेहनत करते हैं, फिर अर्न करते हैं, राइट. सो जो स्ट्रगल रहा थोड़ा सा, वो मुंबई में ही रहा. दिल्ली में तो चलिए पढ़ाई लिखाई हुई, फिर थोड़ा सा और कुछ सीख भी लिया, एडिटिंग सीख ली, थोड़ा बहुत राइटिंग की प्रैक्टिस सीख ली, पढ़ाई जो करना था ग्रेजुएट हुए, वहाँ से एफटीआई की तैयारी की, वहाँ हुआ नहीं, दो दो बार नहीं हुआ. फिर
हुआ कि अब चूंकि आपको राइटिंग करना है, फिल्में करनी है आपको, तो यू नीड टू गो टू दैट प्लेस. तो फिर मैं बॉम्बे आ गया अपना बोरिया बिस्तर लेकर. और अब यहाँ से एक्चुअल स्ट्रगल आपका कहाँ से शुरू होता है, जब आप एक ऐसे शहर में जाते हैं जो बहुत खर्चीला शहर है, जहाँ पे आप बिल्कुल अननोन होते हैं, आपका कोई दोस्त नहीं होता. सिनेमा इंडस्ट्री कितनी रिजर्व और पैक रहती है, यू नो कि आप इतनी आसानी से यू कांट इंटर इन दैट सर्कल. और मुझे लगता है कि वो उतना वेलकमिंग भी नहीं होता है कि आपको देखा. एक समय में हम लोग कहानियां सुनते थे ना कि किसी के ऑफिस के बाहर कोई एक बंदा दिख गया, उसको पिक कर लेते थे, कह रहे ये स्टार बनेगा. बिल्कुल पुराने दिनों की बात होती थी वो, बड़ी वो मतलब वो फोक टेल जैसी बात हो गई थी हमारे लिए कि किस्सा हो गया वो हमारे लिए. तो वैसा कुछ है नहीं अभी, अब तो बिल्कुल वैसा नहीं है. यू हैव टू गेट इनटू इट, यू हैव टू यू नो फेस द सिचुएशन, यू मीट पीपल, मेक फ्रेंड्स, देन यू वर्क हार्ड, देन लाइक इट विल टेक हेल लॉट ऑफ टाइम, देन यू रीच समवेयर और देन यू क्रैक समथिंग. तो वो सब स्ट्रगल रहा. कभी शहर से वापस जाने की इच्छा नहीं हुई मेरी, ये तो कभी नहीं हुआ मेरे साथ. स्पेशली मुंबई से वापस जाने की इच्छा कभी नहीं आई मेरे अंदर. मुंबई को मैं इसीलिए इतना प्यार करता हूँ क्योंकि ये शहर जो है वो क्रूएल सिटी नहीं है, ये बहुत अपनाने वाला शहर है. मतलब मैं चरनी रोड के उस समुद्र किनारे भी सोया हूँ, मैं फ्लैट अपार्टमेंट में भी सोया हूँ, अच्छे से अच्छे महंगे घर में भी रह रहा हूँ. तो वो छोटा छोटा जो इस समय में जो भी एक्सपीरियंसेस हुए हैं, उन सब में कभी भी ऐसी इच्छा नहीं हुई. बहुत सारे रिजेक्शंस हुए हैं, फिल्में नहीं बन रही हैं, कोई बना नहीं रहा है, कोई स्क्रिप्ट अप्रूव नहीं कर रहा है, लाइक नोबडी इज नाउ रेडी टू लिसन टू यू एंड योर स्टोरीज. तो ये सारे जो आपको जो स्ट्रगल देता है आपको आपकी लाइफ में, इन सब के बावजूद भी कभी ऐसा नहीं हुआ कि यार ये शहर शायद यहाँ अपना गुजारा नहीं हो सकता, बोरिया बिस्तर बांधते वापस चलते हैं, वापस दिल्ली चलते हैं या वापस बिहार चलते हैं, ऐसा कभी नहीं हुआ. ये हुआ कि ये शहर आपको बेसिकली बहुत मतलब हार्डशिप आपको फेस कराता है. और उसमें इस शहर की ना गलती है, ना तो गलती है और ना ही इस फिल्म इंडस्ट्री की गलती है. होता यह है कि इवन यू लर्न विद द टाइम, राइट. आप जब लगातार काम करते हैं, आप जब लोगों के संपर्क में आते हैं, बहुत सारी चीजें लिखते हैं, तब आपको पता होता है कि राइटिंग क्या है, उसका पूरा क्राफ्ट क्या है और कैसे लोगों से बात करते हैं, कहानी सुनाने की कला क्या होती है. भाई हमारे लिए क्या था, हम ग्रेजुएट हो गए, हमने वहां से पढ़ाई कर ली, हमने कुछ कहानियां पढ़ ली, हम बोरिया बिस्तर लेके आ गए. बट ये करना लेखक बन जाना तो नहीं है. आपने एक शहर से दूसरे शहर में आप आए, इतना ही किया आपने. अब यहां से आपको जो करना था वो करना था कि आपको वो चीजें सीखनी थी, मैनरिज्म के फ्रंट पर अलग काम करना था, लोगों से बात करने के फ्रंट पर अलग काम करना था, कहानी बनाने के फ्रंट पर अलग काम करना था, किसी को किसी किस्म की कहानी चाहिए, किसी को किसी के, आपको क्या लिखना है वो एक बहुत बड़ा हार्डशिप है. व्हाट काइंड ऑफ स्टोरी यू वांट टू टेल, right? It is not necessarily that that people will tell you to write what they want to write. Sometimes you write and you start approaching people and then they actually pick up your stories. So मेरे लिए भी है, बिल्कुल एक अच्छे लेखक की ये निशानी भी है, किसी दबाव में रह के नहीं लिखना. दबाव में रह के नहीं लिखना तो एक है ही, लेकिन उसमें बड़ी एक प्रॉब्लम क्या है यहाँ, देखिए बड़ा कॉम्प्लेक्स मामला है ये, इट इज नॉट इजी, इट्स वेरी कॉम्प्लेक्स. कई बार आपके पास कहानी होती है वो आप कहना चाहते हैं, कई बार सामने वाले की के पास कहानी होती है वो आपको वो आपसे वो कहानी लिखवाना चाहता है. इट्स लाइक टू पीपल फ्रॉम द डिफरेंट वर्ल्ड एंड थॉट्स, दे वांट टू फॉल इन लव विद ईच अदर एंड इट इज वेरी टफ. It is like, it is impossible condition. आप जो हैं सितारों की दुनिया से हैं, आसमान से हैं, मैं जमीन से हूं, हम दोनों को मिलना है. आप जब मुझसे मिलोगे तो आप कहोगे कि आसमान की दुनिया बहुत अच्छी है, आप मेरी दुनिया में चलो. मैं आपसे मिलूंगा, मैं कहूंगा धरती बहुत सुंदर है, स्वर्ग के बराबर है, आप मेरी दुनिया में आ जाओ. एंड दैट्स वेयर यू एक्चुअली यू पार्ट यू आप अलग हो जाते हैं. दिस इज हाउ हेयर इट वर्क्स.
एक प्रोड्यूसर होता है, एक डायरेक्टर होता है, उसके पास अपना ख्याल होता है, अपनी कहानी होती है, आप होते हैं, आपके पास अपनी कहानी होती है, ये दोनों कहीं ना कहीं फिर एक मुश्किल फेज से गुजरते हैं, एक बड़े कॉन्फ्लिक्ट वाले जोन से गुजरते हैं। करेक्ट करेक्ट। तो शुरुआती दिनों में मेरे साथ ऐसा हुआ होगा कि मैंने कुछ गिवन प्रोजेक्ट्स पे काम किए होंगे, कुछ आइडियाज पे, बट वो उस तरह से फंक्शन किया नहीं, शायद मेरी सेंसिबिलिटी नहीं अच्छी रही होगी, मेरे क्राफ्टिंग की प्रॉब्लम रही होगी, उनके पास आइडियाज बहुत अच्छे थे, लेकिन एक समय के बाद मुझे रियलाइज हुआ कि इट्स बेटर टू राइट योर ओन स्टोरीज एंड पिच इट टू द पीपल एंड इफ दे विल लाइक इट दे विल मेक इट, सो दैट्स ऑल। मेरा अगला सवाल है आपसे कि हम अपने लेखन को और कैसे बेहतर प्राप्त कर सकते हैं, कुछ इस शब्द कैसे, क्योंकि जैसे एक जो एक नया बंदा है वो इंडस्ट्री में आता है, उसको करियर बनाना है, उसको कुछ पता नहीं, लाइक ऐसे ही जैसे हम भी साहित्य की दुनिया से हैं, हिंदी साहित्य में लिखते हैं, तो जो मैगजीन के लिए कहानियां लिखते हैं, स्क्रिप्ट भी लिखते हैं, लेकिन जब हम फिल्मों के लिए लिखते हैं तो वो एक पूरी तरीके से एक प्रकार का मैनेजमेंट होता है, उसमें आपको बहुत सारी चीजों से तारतम्य बिठाना पड़ता है, एक सामंजस्य करना पड़ता है, इस सीन के बाद ये है, इस मतलब यहाँ पे ब्रेक है, यहाँ पे मतलब आपको गाना ऐड करना है, यहाँ पे मतलब क्लाइमेक्स ऐसा जाएगा, आप वो क्या कहते हैं कि मतलब सीन में बहुत सारी चीजें हैं, कई चीजें हैं, तो एक व्यवस्था के अंतर्गत लिखना पड़ता है, इट्स नॉट अबाउट कि आपके दिमाग में आपकी सेंसिटिविटी क्या के लिए आपको स्ट्रॉन्ग हो जाती है, ये एक पूरी एक व्यवस्था है, तो उसमें सामंजस्य लिखा क्योंकि हो सकता है ये किसी के काम आ जाए या हो सकता है ये बोलते समय मेरी अंडरस्टैंडिंग बेटर हो, और वो ये कि यू शुड बी एक्सपोज्ड विद ऑल काइंड ऑफ थिंग्स, लाइक ऑल काइंड ऑफ सिनेमा, all kind of materials and like all kind of literature, pehla, because wo aapka base banata hai, kis sagoi ke liye kahani ki duniya mein doobna wo sabse pehli shart honi chahiye aur hoti hai, to main jaise mujhse agar koi mile और वो ये कहे कि मैं एक शायर हूं, मैं शायरी करती हूं, तो मैं उससे पहले उसकी शायरी पे उतना इंटरेस्ट नहीं दिखाऊंगा जितना मैं ये बात करना चाहूंगा उससे कि किन किन शायरों को आप पढ़ते हैं और आपकी शायरी, आपके कौन से शायर पसंदीदा शायर हैं, और शायरी की दुनिया क्या है, क्यों शायरी करती हैं आप या करते हैं आप, या गजलें क्यों लिखते हैं आप, एंड ऑल दैट। सो उस मजमून देख के खत का पता चल जाता है यहाँ पे लोगों को, राइट। So, अगर आप उस दुनिया से नहीं है, उस दुनिया की सारी चीजों को नहीं समझते हैं, तो कहानी बनाने में बहुत तकलीफ आएगी, राइट। और वो ओवरनाइट का मामला नहीं है, कुछ चंद किताबों का भी मामला नहीं है, वो क्राफ्टिंग की हमने जितनी सारी किताबें पढ़ी वो 6 महीने में हम सब पढ़ गए, वो सब जामिया में हम लोग पढ़ चुके थे, आज यहाँ पे डायरेक्टर्स, ये जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर हमें सजेस्ट करते हैं, हम लोग टॉयलेट में वो किताबें लेके बैठा करते थे जामिया यूनिवर्सिटी की, इट वॉज लाइक आवर डेली लाइक 18 आवर्स जॉब टू रीड these kind of books, और वो उसके एक एक पन्ने याद है हमें, बट उससे हमारा हेल्प नहीं हो पा रहा है धीरे धीरे, अभी जैसे जैसे हम लोग कहानी में, वो हेल्प कर रहा है एक एक्सटेंट तक, क्राफ्ट के लिए वो किताबें एक हेल्प तक, एक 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 एक्सटेंट तक हेल्प कर रहा है, लेकिन उसके बाद अब आपकी उस वर्ल्ड की, जिस तरह के वर्ल्ड आप बनाना चाहते हैं ना, उसकी समझदारी, उसकी अंडरस्टैंडिंग, उसका कितना नॉलेज है आपको, ये सारा कुछ मैटर करता है आप। So it's mix of many things. It's mix of your life, your experiences. It's mix of the all the books you have read. तो कोई भी रचनाकार, even कथाकार जब कोई लिखता है, तो उसके पीछे वो बहुत सारा time, space, उसका पढ़ा हुआ, उसका देखा हुआ, भोगा हुआ, वो सारा शामिल हो जाता है उसमें ना। The same thing happens with screenwriters also. So कैसे आप उसको बेटर कर सकते हैं, यू गो एंड रीड ऑल द बुक्स एंड लिटरेचर एंड यू वॉच सिनेमा, इंटरेक्ट विद पीपल, लीव योर लाइफ, पैसे खत्म हो गए, ब्रेकअप हो गया, शादी हो गई, शादी टूट गया, रिश्ते टूट गए,
घर वालों ने दरवाजा बंद कर दिया, सिनेमा इंडस्ट्री कौन जाना चाहता है, बिहार का कौन आदमी है आज भी, आप बोलिए वहां पे कि मुझे डांसर बनना है, बोलेंगे अरे डांसर बनना है, दुनिया में और कोई काम नहीं है तुम्हारे पास, डांसर बनना है। सो ये सारी चीजें शामिल है उसमें। सो ये सब कुछ आप करिए या करना चाहिए, जो हम मैं आज भी कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूंगा, उसी से कुछ होना है, होना है तो। सो ये सब जरूरी है कि आप किताबों के से दोस्ती करिए, लोगों से दोस्ती करिए, दुनिया समझिए, नॉर्थ सिनेमा किससे दोस्ती करिए। बिल्कुल, तो ये जो है एक पूरी तरीके से एक प्रायोगिक जीवन का जो सहचर्य है, जो अनुभव है, वो किताबी दुनिया से बिल्कुल जुदा है और फिल्म वही है। इस बात से हमें यही पता चलता है कि बिल्कुल, फिल्म वही बिल्कुल। जो आप अभी जी रहे हैं, वो नहीं जो किताबों में लिखा है। ये पूरी तरह अलग बात है और इसके लिए आपके पास जितना अनुभव होता है, आप अपनी रचनात्मकता को उतना ही उसमें और इजाफा करते हैं उसी मुताबिक। तो जीवन सही जीना है। हाँ, जीवन जीना और हर दर्द, हर कष्ट, हर संघर्ष के साथ जीने वाला ही लेखक एक कामयाब लेखक होता है, एक अच्छा लेखक होता है, एक हिट लेखक। See, definitely, because what is the purpose of making a film or writing a novel or writing a short story? Actually, मूलभूत जरूरत क्या होती है उसकी? To tell a story, right? And to tell a story of your time. बिल्कुल, ये सबसे basic priority है आपकी। अगर आप मान लीजिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप हिस्टोरिकल फिल्में आपके इस समय की कहानी नहीं होती है, लेकिन उसका रेलेवेंस होता है, उसमें जो इमोशंस होते हैं, उसमें जो कैरेक्टर्स होते हैं, उसमें जो बात होती है, जिन कैरेक्टर्स की पूरी दुनिया उसमें आप उकेरते हैं, वो सब आप उन सब से कनेक्ट करते हैं। आप एक राजा के घर में, हो सकता है कि एक राजा का एक ऐसा बेटा है जो तलवारबाजी नहीं कर सकता, और यहाँ पे आप देखते हैं कि एक बहुत बड़े मैथमेटिशियन का बेटा है जो कि चौथी कक्षा में पिछले 2 साल से फेल हो रहा है, मैथ्स में ही फेल हो रहा है। सो देन यू रिलेट विद दीज काइंड ऑफ पीपल, यू नो, दीज काइंड ऑफ इमोशंस एंड द हार्डशिप एंड स्ट्रगल एंड ऑल। सो द मूलभूत जो सिनेमा का जो काम है वो कहानी कहना है, लिटरेचर का काम है कहानी कहना है, और अपने वक्त की कहानी कहना है। तो वक्त को कैसे पकड़ेंगे आप, समय को कैसे पकड़ेंगे, अगर आप इंटरेक्ट नहीं करेंगे लोगों से, अगर आप अपने आसपास की चीजों के प्रति बच्चों की निगाह से नहीं देखेंगे कि अभी जो चल रहा है पूरी देश दुनिया में, और उनके उनसे जो सवाल पैदा होते हैं उनके आप जवाब नहीं ढूंढेंगे, तो मुझे नहीं लगता कि आप उस वक्त की कहानी कह पाएंगे। एंड दैट इज योर मेजर फेलियर। इफ यू फेल टू टेल द स्टोरी ऑफ योर टाइम, यू फेल टू टेल इवन अ स्टोरी। मैं आपसे अगला सवाल पूछना चाहती हूँ कि संपर्क और पहचान की अगर बात की जाए, तो बॉलीवुड में आने की चाह रखने वाले उन युवाओं को आप क्या सुझाव देना चाहते हैं, जिनको अभी तक कोई नहीं जानता है, लेकिन उन्होंने अपने क्षेत्र में अच्छा काम किया हुआ है, लेकिन जो सिनेमा जगत में उनको कोई नहीं जान रहा, पहचान रहा, उनका संघर्ष बड़ा मुश्किल होता है। तो जो ये पहचान बनाने की जो प्रक्रिया होती है, ये बड़ी मुश्किल होती है। आप घंटों कहीं लाइन में खड़े होते हैं किसी दफ्तर के बाहर, और आपको अपना वो मीटिंग के लिए, आपको अपने अपॉइंटमेंट के लिए वेट करना है, जबकि आप काबिल हैं, आपने अच्छा योगदान दिया हुआ है, आपके पास कोई संपर्क नहीं है। तो उन युवाओं को, उन स्ट्रगलर को, उस रचनात्मक इंसान को आपकी क्या, मतलब क्या सुझाव है, वो कैसे स्कूल में कैसे कामयाब हो, कैसे हासिल करें उस चीज को, क्या करे वो, कैसे जाए लोग उनके बारे में, उसमें बहुत सारी कुछ बुनियादी बातें हैं जिसका ख्याल रखना चाहिए और मेरे ख्याल से जिसके लिए कोशिश होनी चाहिए। सबसे पहली बात कि चलिए कोई नया व्यक्ति होता है जिसको कोई नहीं जानता है, वो उसके हार्डशिप्स बहुत सारे हैं, लेकिन आप उन लोगों के बारे में सोचिए जिनको बहुत लोग जानते हैं, बट दे कांट राइट, दे आर मेजरेबली फेलिंग इन फ्रंट ऑफ लाइक राइटिंग। The people who are from film industry, they are out of the market and out of the cinema world from many years. There are people. Hmm. You can find these names. So the thing is, connection hona, logon ka janna ek baat hai. Lekin us jis kaam ko aap karna chahte hain, us kaam ko janna ek dusri baat hai.
तो एक तो ये है कि जो आप करना चाहते हैं वो जानिए पहले उसको, राइट। वो मेरे लिए भी उतना ही लागू होता है जितना नए के लिए लागू होता है। रोज रोज आप नई चीजें डिस्कवर करते हैं। दूसरा जो इम्पोर्टेंट बात है किसी भी प्रोफेशन की, वो होती है कि उसके अफोर्ड, उस चीज के लिए जो अफोर्ड लगाते हैं उसमें कंसिस्टेंसी कितनी है। आपने शुरू किया, आपको कुछ दिन प्रॉब्लम हुई, आपने रास्ता बदल लिया, फिर आपने कुछ और शुरू किया, आपको फिर वहां मुश्किलें आई, फिर आपने रास्ता बदल लिया, और फिर एक समय के बाद आप किसी एक जगह पे आगे फैली, ठीक है, जो मिला उससे आपने संतोष कर लिया या आपको लगा कि भैया यही है। मतलब आपने ना सीकिंग नहीं हुई है आपकी, आपने को आपने डिस्कवर नहीं किया, आपने ढूंढा, आप बेसिकली स्किप करते रहे बार बार। सो कंसिस्टेंसी इन एफर्ट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मैंने देखा, मैं बहुत बार छोड़ चुका होता ये सब ना, अगर मुझे बहुत ही कोई आसान सा कोई चीज पता चल गया होता हार्डशिप के दौर में, लेकिन अगर कंसिस्टेंसी नहीं होती, अगर वो पैशन नहीं होता तो मैं छोड़ चुका होता। बहुत लोग छोड़ देते होंगे, शायद फैमिली सेटअप हो गया, कोई बिजनेस है, वापस चले गए। बहुत सारे दोस्त हैं जो दिल्ली से आए, कहीं से आए, कुछ दिन रहे, काम किए, नहीं हुआ, नौकरी पकड़ ली, फिल्म नहीं बना पाए, राइटिंग नहीं कर पाए, एंड ऑल दैट। बहुत सारे लोगों की मजबूरियां भी होती हैं, फैमिली प्रेशर होता है, ऐसे बहुत सारे कारण। जो करना चाहता है उस व्यक्ति को उस चीज के लिए, उस चीज को हासिल करने के लिए लगातार प्रयासरत होना चाहिए। नो, सचिन तेंदुलकर कहते हैं ना, चेज योर ड्रीम्स, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। थोड़ा सवाल भी ले लूं, क्योंकि बीच बीच में कुछ सवाल आ रहे हैं, मुझे लगता है अपने दर्शकों के सवाल को भी शामिल करना चाहिए। कुमार जी पूछ रहे हैं, हाउ कैन वी राइटिंग स्टोरी, हाउ कैन वी राइट स्टोरी ऑफ पोएम। वाओ, ये इसका आंसर देना मतलब बहुत ही मुश्किल काम है। आप पहले पागल हो जाओ अपनी झील के साथ, अपनी क्रिएटिविटी के साथ, then only we can write something. I think so. It's not an easy deal. आपको जलना पड़ता है, बिल्कुल। आप बताएं संजीव जी, आपका क्या कहना है? मुझे तो लगता है जलना पड़ता है तो लिखते हैं कुछ, आप बताएं। मैं पोएम पे तो कुछ नहीं बोलूंगा, बिकॉज मैं उसको एक बहुत बड़ा आर्ट फॉर्म मानता हूँ, और मैं ये मानता हूँ कि जो पोएट्री है उसके सामने प्रोज रोज की कोई औकात नहीं है। आपके वर्ल्ड की जो ग्रेटेस्ट चीजें हैं ना, जिनसे कहानियां निकली हैं, वो सब पोएम्स हैं। महाभारत, रामायण, यू नो, इलियड, ओडिसी, इट्स ऑल पोएट्रीज, यू नो। सो पोएट्री कैसे लिखेंगे आप, ये तो मेरे लिए इट्स बियॉन्ड माय कैपेसिटी टू टेल यू दैट। यू कैन टेल बेटर, बट कहानियां कैसे लिख सकते हैं? तो कहानी लिखने का, किस्सागोई का, अब किस्सागोई एक आर्ट और क्राफ्ट का मिला जुला रूप है, उसमें आर्ट भी है, उसमें क्राफ्ट भी है। तो उसकी कला सीखिए और उसका जो क्राफ्ट है वो सीखिए। तो वो किताबों से भी आता है, बहुत सारे नॉवलिस्ट को पढ़िए, फिल्म राइटर्स को पढ़िए, उनकी फिल्में देखिए। यू नो, मैं वही कह रहा हूँ कि जिस प्रोफेशन को करना है, जो भी कुछ करना है, घड़ा बनाना है ना, घड़ा बनाने वाले को घड़ा बनाते हुए देखिए, उसके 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 घड़े के बनने के प्रोसेस को देखिए, वो कैसे बनाता है, इसको समझने की कोशिश करिए। फिर आप अपने मिट्टी में आप अपने हाथ रंगिए, राइट। फिर घंटों घंटों मेहनत करिए, सालों मेहनत करिए, और तब जाके एक दिन आप एक बेहतर घड़ा, वो चाक को उस तरह से चलाना और वो मिट्टी से उस तरह से शेप क्रिएट करना इज नॉट ईजी टास्क। So it takes hell lot of practice, consistency in efforts, knowledge, craft, you know, hard work, whatever. वो सारी चीजें लगेंगी कहानी बनाने में, वैसे जैसे घड़ा बनाने में लगता है। बिल्कुल। और अगर कोई कविताओं के बारे में पूछता है तो मैं उनको यही कहूंगी, वियोगी हो जाइए, क्योंकि कहा गया है ना, वियोगी होगा पहला कवि, आस से निकला होगा गान, अनजाने में फूट कर कहीं बही होगी कविता अनजान। तो कविता लिखना बस ऐसे है कि आप बह जाएं, मतलब एक सच्ची भावना में कहीं जो है, यहाँ वो जो आपका इनर इंस्टिंक्ट होता है जो वो काम करता है, और कोई मेथड नहीं होता है, कोई मैनेजमेंट नहीं होता है।
ये बिल्कुल फ्लो में स्पॉन्टेनियस होता है। तो समय कम है तो मैं अपना आखिरी सवाल लेना चाहूंगी, क्योंकि ये टाइम बाउंड होता है इंस्टा, तो हमें बिल्कुल एक टाइम से चलना है। तो मेरा आखिरी सवाल है आपसे, एक लेखक के तौर पर टेलीविजन और फिल्मों की दुनिया में आप किस प्रकार का अंतर देखते हैं, और एक लेखक के नाते आपको क्या लगता है कि कौन सा माध्यम अधिक कठिन है, या कौन सा मतलब आपको मजा देता है, मतलब एक होता ना कि आपकी क्रिएटिविटी को ज्यादा वो एक जमीन देता है, किसमें मजा आ रहा है, यूनिकनेस आ रहा है, क्या है आपको मतलब क्या उत्साहित करता है इन दोनों में? कौन कठिन है कौन आसान है, ये भी इसको इस तरह से नहीं समझते हैं। इसको ये समझते हैं कि दोनों की अपनी अपनी मुश्किलें हैं, दोनों का अपना अपना अपने अपने लिमिटेशंस हैं, तरीके हैं, अपना फॉर्मेट है, टीवी के लिए कहानियों को बनाने का जो ग्रामर है वो फिल्मों को बनाने के ग्रामर से बिल्कुल अलग है। लेकिन उसमें जो कॉमन फैक्टर है ना, वो है कि एंड ऑफ द डे यू टेल अ स्टोरी, देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट, देयर आर सम कैरेक्टर्स, देयर पीपल हु आर लाइक टॉकिंग टू ईच अदर, यू नो, शेयरिंग देयर थॉट्स एंड यू नो देयर टाइम टुगेदर, यही सबसे कहानी बनती है। द्वंद पकड़ना, समय को पकड़ना, किरदारों की कहानियां पकड़ना, उनका जीवन रचना बेसिकली, राइट? सो दिस यू डू इन टेलीविजन, दिस यू डू इन फिल्म्स आल्सो, यही आप साहित्य में भी करते हैं। फिल्म और टेलीविजन का जो फर्क है वो आ जाता है नो माध्यम, जो फॉर्मेट है उसका। सो सिनेमा में आप वो सब मूलभूत चीजें, वो किताबें भी बहुत सारी इस पे हैं जिससे नो जानने वाले को पता चल जाएगा। लेकिन जो कहानी आपको 2 घंटे में कहनी है वो टेलीविजन के फॉर्मेट पे आपको 6 महीने में कहनी है, उसका आर्क अलग है, राइट? फिल्म की कहानियों को मैक्सिमम आपको 2 घंटे 2.5 घंटे, अब तो 2 घंटे के फॉर्मेट पे आ गई फिल्में, एक घंटे पे इंटरवल हो जाता है, आप कोक और पेप्सी और पॉपकॉर्न लेने चले जाते हैं, आते हैं फिर से बैठते हैं और वहां से हाफ ऑफ द फिल्म यू फिनिश, दैट्स हाउ फिल्म वर्ल्ड वर्क्स। बट व्हेन it comes to television, it's like ongoing process, like you have to आपको रोज राइटिंग करनी है, कहानी का एक बड़ा आर्क बनाना है जो कभी ना खत्म होने वाली कहानी है, सागा, you know? आख्यान बोलते हैं आप साहित्य में उसको, नो? जो हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते थे ना, आख्यान, आख्यान रचना, उसको लेके जाना, मेगा स्टोरी, खोलना दरवाजा, फिर उसमें भीतर जाना। लॉन्ग प्रोसेस। सो बुनियादी फर्क उसमें ये है, बुनियादी फर्क टाइम का है, लेंथ का है, फॉर्मेट का है, हो सकता है टेलीविजन की दुनिया में 50 किरदार की कहानियां कहनी हो, किसी किरदार की कहानी बीच में आपको रोक देनी हो, सिनेमा में थोड़ा ये उल्टा है। सिनेमा में कुछ चंद किरदारों की कहानी कहते हैं आप, कुछ एक छोटी बात को लेकर भी कहानी कह सकते हैं आप, टाइम लिमिट में आप वो कहानी आपको पूरी कर देनी होती है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि दोनों चैलेंजिंग है, मतलब क्राइम पेट्रोल लिखना उतना ही टफ है जितना किसी को एक फीचर फिल्म लिखना टफ लगता होगा। यू कैन ट्राई एंड यू कैन कम टू नो, सो बोथ हैव डिफरेंट काइंड ऑफ सेंसिबिलिटीज एंड बोथ हैव डिफरेंट काइंड ऑफ यू नो फॉर्मेट्स, और उनके अपने ग्रामर्स हैं, वो अलग अलग चीजें हैं। कॉमनलिटी उनमें ये है कि कहानियां ही कहते हैं आखिरकार, आप उसमें कुछ किरदार होता है, उसके कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, उसको आप रिजॉल्व करते हैं डे बाय डे, लाइक टाइम विद द टाइम। सो ये कॉमन फैक्टर है, टीवी और सिनेमा को हम इसी तरह से समझ सकते हैं। प्लीज आप मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में, और हम इसको मतलब ट्राई टू रिस्पॉन्ड अकॉर्डिंगली। आपके पास अगर कोई सवाल है तो आप पा सकते हैं, तो कोई सवाल हम देख लें। तो अभी बताएं संजीव जी, आप जो, खैर ये तो मैं चाहती हूँ कि जो ये सेशन है इसका जो समापन हो, तो मैं इसको अपनी भाषा में, अपनी मातृ जुबान में करना चाहूंगी, जो कि एक अलग है, हमारे मिथिलांचल का एक मैथिल जुबान है, बड़ा मीठा जुबान है। और हम अपने दर्शकों को बता दें
कि बांग्ला चर्च का ये जुबान बड़ा प्यारा सा है, तो कि कहूँ अहाँ के बड़ निक लागल, अहाँ हम शो में आईली और बड़ निक लागल अहाँ के, बड़ शुक्रिया कहे छी, और आप मुझे मतलब कुछ अहाँ कहू अपन मातृ जुबान में, बड़ निक लागल जो तो मैथिल भाषी। अहाँ के हम बता दै छी कि हमर जे मातृभाषा है वो अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली व्हाट एवर यू कैन से हमर मातृभाषा है भोजपुरी, अच्छा लेकिन चूंकि हम रहल छी बहुत सारा मैथिल लोग के संपर्क में तो थोड़ा थोड़ा अच्छा बहुत मैथिली बाजे नो आवैया हमरा के तो अच्छा लेकिन लेकिन हम ई बात पूरा श्रद्धा से कह सकै छी कि मैथिली में जे मिठास है ई मिठास अहाँ के बहुत बहुत कम ऐसन भाषा हो जे जे इतना क्लोज टू स्वीटनेस अहाँ पाए। आसमान से जी बिल्कुल लिख रहे छे प्यार। वन ऑफ द स्वीटेस्ट लैंग्वेज लाइक यू कैन एवर हियर। दोसर बात ई अहाँ के हम बता सकै छी मैथिली के बारे में कि हमर सम ऑफ द फेवरेट नो लिटरेरी पर्सनालिटी ई सब लोग है अहाँ के नो मैथिल समाज के विद्यापति नो वेरी इंटरेस्टिंग लैंग्वेज। मेनी पीपल राजकमल चौधरी बड़ निक लगता है कह हाँ रही है यहाँ नीचे। राजकमल चौधरी के कहानी यहाँ पढ़ब मतलब वन ऑफ द रिवोल्यूशनरी राइटर That's ऑफ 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 हिज टाइम। तो थोड़ा बहुत इवन इवन ना अगर हम अहाँके बताओ हमारे नाना जी भी कुछ हद तक मैथिली में, हालांकि उनकर ज्यादातर गजल उनकर भोजपुरी में है हिंदी में है, लेकिन कुछ हद तक उनकर कविता आ उनकर गजल वहाँ के मैथिली में भी है। तो मैथिल भाषी लोग के बहुत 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 धन्यवाद, और शुक्रिया अहाँ के। ए हाँ अहाँ के ए बड़ बात में निक कोनो डाउट ना लागल। है कि मैथिली भाषा और मैथिली के जे यू नो जे ओकर जे फोनेटिक्स है चाहे ओकर जे ओकर जे साहित्य है चाहे ओकर जे पूरा यू नो इतिहास है ओकर विस्तार है बहुत बड़ा। तलफ्फुज़ बहुत खूबसूरत खूबसूरती से बोलते हैं हम इसको, बहुत मीठा सोल से जो आपकी आत्मा आत्मा से कनेक्ट करता है, बिल्कुल जो बिल्कुल सिर्फ ठीक कहते हैं, ये बिल्कुल सपाट नहीं है। कि जब मैं यहाँ मुंबई में आई पहली बार, यहाँ पे मेनी मैथिली पीपल आर देयर, सो वी स्टार्टेड टॉकिंग टू मी इन मैथिली, तो आई थॉट मुझे इतना अच्छा लगा, एक अपनाइयत मिलती है, मुझसे बड़ी नीक जबान है, और बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूज हम चाहे हम रहता चाहे है। छी सीखे के मैथिली भाषा, अहाँ लोग के संपर्क में आए तो हम सीख सकै छी। हमरा हम आई वुड बिल्कुल लव टू लर्न। बिल्कुल, हम अहाँ के नेक्स्ट इनवाइट भी करब, और बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बहुत मंगल कामनाओं के साथ, कि आपके आने वाले, बस जाते जाते आप अपने आने वाले प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा बता दें। आने वाले प्रोजेक्ट्स हैं कुछ कुछ एक फिल्में रहेंगी मे बी नेक्स्ट ईयर। इस बार तो कोरोना की वजह से थोड़ा इट इज लाइक बीइंग डिलेड, बट देर इज वन फीचर फिल्म दैट आई एम वर्किंग फ्रॉम लास्ट लाइक 6 8 मंथ्स 1 ईयर। वो शायद अगर सब ठीक रहा तो अगले साल हम लोग लेके आ पाएंगे, एंड आई एम होपिंग कि सब ठीक हो जाए, क्योंकि बिना थिएटर में फिल्म देखने का जो यू नो अब वो मजा नहीं है जो हम लैपटॉप पे जो देख रहे हैं और जो उससे जो हम ले ले पा रहे हैं। नो इट इज नॉट वर्किंग नाउ यू नो लाइक वी गॉट बोर्ड विद दिस लैपटॉप थिंग एंड वॉचिंग यू नो ऑनलाइन दिस ऑन दिस ओटीटी प्लेटफॉर्म्स। सो वी रियली वॉन्ट टू वॉच ऑल आवर फिल्म लाइक अदर्स फिल्म ऑल्सो इन थिएटर। सो अगर वो सब ठीक रहा तो अगले साल एक फिल्म रहेगी फीचर फिल्म। इट्स अ वेरी ट्रू स्टोरी यू नो क्राइम कॉमेडी समथिंग लाइक। फिलहाल इतना ही बताना बेहतर रहेगा। And there's a big production company involved. There's like some of my favorite people are like trying to make it. और कुछ एक सीरीज है जो जिसपे अभी हम लोग थोड़ा सा कहानी बनाने में लगे हुए हैं उसको, और मे बी उसका थोड़ा पिचिंग विचिंग शुरू हो जाएगा अगले एक आध महीने से। और आई होप कि अगले साल कुछ एक सीरीज रहेंगी, कुछ एक फिल्में रहेंगी, कुछ डिजिटल फिल्म्स हो सकती हैं। जितना काम हम कर पाए, जितना जितनी कहानियां हमारी लोग पसंद कर पाए बना पाए, कुछ ना कुछ रहेगा अगले साल जरूर।
ठीक है, मैं आपका फिर से एक बार शुक्रिया करना चाहूंगी कि आप आए हमारे शो में और इस शो को इतना इन्फॉर्मेटिव बनाया, इतना नॉलेज शेयर किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत आभार। एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू मीट यू सून विद योर न्यू प्रोजेक्ट, न्यू श्योर श्योर डिस्कस। श्योर श्योर थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी हियर, थैंक यू एवरीबॉडी हु वर लिसनिंग टू अस, थैंक यू सो मच, या बाय गाइस, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग देयर, फॉर जॉइनिंग मी, थैंक यू, बाय, टेक केयर, गुड बाय।